Hello everyone, hope so all of you are fine. We were discussing about types of mechanical ventilators and we have discussed about conventional mechanical ventilation, and now we will discuss about remaining two types of mechanical ventilators, that are intermittent mechanical ventilation and synchronized intermittent mechanical ventilation. So first of all we will discuss about intermittent mechanical ventilation. Intermittent mechanical ventilation में क्या होता है कि पेशेंट की जो नॉर्मल ब्रीथ है वो लैब कर रही हैं, ठीक है। हम इसके अंदर क्या कहते हैं, मैकेनिकल वेंटिलेशन भी दे रहे हैं, साथ में पेशेंट की अपनी जो रेस्पिरेशन जो ब्रीदिंग है वो भी चल रही है, ठीक है। इन्फ्लेशन डिफ्लेशन हो रही है, लेकिन साथ साथ पेशेंट अपनी नॉर्मल ब्रीथ भी ले रहा होता है, ठीक है। इसके लिए इसमें पेशेंट जो है वो स्लाइटली कंफर्टेबल होता है क्योंकि दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट टाइप आ जाती है सिंक्रोनाइज इंटरमीडिएट वेंटिलेशन। सिंक्रोनाइज इंटरमीडिएट वेंटिलेशन में क्या है कि इसके अंदर सेम इस तरह है कि पेशेंट की जो नॉर्मल ब्रीथ है उसको वेंटिलेटर की ब्रीथ के साथ सिंक्रोनाइज कर दिया जाता है, ठीक है। इसमें पेशेंट की नॉर्मल ब्रीथ उसी टाइम पे आ रही होती है जिस टाइम पे वेंटिलेटर से ब्रीथ आ रही होती है, मीन्स दोनों को सिंक्रोनाइज कर दिया जाता है। ये पेशेंट के लिए सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है, ठीक है। अच्छा जी, रेस्पिरेटरी सपोर्ट में हमारी दो टाइप्स रह गई थी, एक थी नॉन इन्वेसिव मैकेनिकल वेंटिलेशन, दूसरी थी पी पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, ठीक है। नॉन इन्वेसिव मैकेनिकल वेंटिलेशन की यहाँ पे आपकी बुक में ज़्यादा डिटेल नहीं दी गई तो हम भी इसको डिस्कस नहीं करेंगे। पीप है, पीप क्या है, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। इसमें जो सी पैप है ये वाला, इसको कंबाइन करके दिया जाता है विद मैकेनिकल वेंटिलेशन, ठीक है। लंग्स को वर्क ऑफ ब्रीदिंग भी हम इसमें करवा रहे होते हैं। ये था हमारा रेस्पिरेटरी सपोर्ट वाला टॉपिक। अब हम देखते हैं कि पेशेंट को रेस्पिरेटरी सपोर्ट दी क्यों जाती है, ठीक है। वाई वी गिव रेस्पिरेटरी सपोर्ट टू पेशेंट, ड्यू टू अगर पेशेंट के लंग कोलैप्स हो गया एंड रेस्पिरेटरी फेलर, तो हम क्या होते हैं मोलिकुलर लेवल पे कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का जो गैसियस एक्सचेंज है वो इंटरप्ट होता है, लेकिन जो गैसियस एक्सचेंज है वो नॉर्मल नहीं होता। तो हम इस केस में क्या करते हैं कि वो सिग्नल भेजता है ब्रेन को, जिसकी वजह से क्या होता है वर्क ऑफ ब्रीदिंग ज़्यादा होता है, ब्रीदिंग लेस हो जाती है, ठीक है। अगर तो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन लेस देन है 8 किलो पास्कल और पार्शियल प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड है मोर देन 6 किलो पास्कल, तो फिर हम पेशेंट को दोनों कंडीशंस के अंदर ही रेस्पिरेटरी सपोर्ट देते हैं। ये क्राइटेरिया है, आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि हमने वीनिंग का मैंने आपको बताया था कि वीनिंग क्या होती है, ठीक है। और ये हमारा जो है वो मैकेनिकल सपोर्ट वाला जो टॉपिक है ये आज ख़त्म हो गया, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से हर चीज़ क्लियर हो गई होगी। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्यूरी है आपकी, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। साथ ही आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर देना है ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।